हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी एग्जाम हेल्पर में। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको अपनी टाइपिंग करके दिखाता हूँ 2 मिनट की, कि मैं कैसे टाइपिंग करता हूँ, कैसे मैं टाइपिंग कर रहा हूँ, पोस्चर देखना और क्या मेरी स्पीड आती है निकल के, क्योंकि मैं काफ़ी समय बाद लगभग 6 महीने बाद जो है टाइपिंग को हाथ लगा रहा हूँ। तो देखते हैं क्या स्पीड मेरी निकल कर आती है, और इसके बाद मैं बताऊंगा कि कौन सा बेस्ट सॉफ्टवेयर है जिसमें आप टाइपिंग कर सकते हो, और आपका जो टाइपिंग का टेस्ट होगा उसमें वर्ड हाईलाइट होगा या नहीं होगा, और होगा तो किस तरीके से आपको वहां पर जो स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, ऑफिशियल स्ट्रक्चर बताऊंगा जो कि टीसीएस का ऑफिशियल स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले आपको टाइपिंग दिखाता हूँ। तो चलिए मैं स्टार्ट कर देता हूँ अपनी, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर 2 मिनट का टाइम लगा हुआ है, अभी चालू नहीं है, अभी जैसे करूँगा चालू हो जाएगा, ये मीटर भी यहाँ पर शो होता रहेगा, ठीक है। और यहाँ से आप फॉन्ट को छोटा बड़ा कर सकते हैं, और यहाँ से ये 5 कैरेक्टर बराबर कन्वर्ट होता है। ये थोड़ा सा साइड में चला गया, थोड़ा सा ही है, इतना सा ज़्यादा नहीं, ठीक है। ये उसमें दिक्कत हो गई है, थोड़ा रेजोल्यूशन तो दिक्कत ही। चलिए अब मैं स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मेरी पूरी टेबल हिल रही है। एक तो देखिए यहाँ पर मेरी स्पीड लिखी है, 2 तरीके से ये स्पीड अभी काउंट करता है। मेरी देखिए कितनी है, ग्रॉस स्पीड थी 58, और ये मेथड 1 है, यहाँ लिखा है ये 58 है, और 56 यहाँ पर मेरी नेट आई है, ठीक है। नेट वाली आपकी काउंट होती है, ग्रॉस वाली नहीं होती है। हाँ, थोड़ा देखिए ब्लर हो रहा है कि आप सही हो गया, ठीक है। और ये मेथड 2 है, यहाँ पर ग्रुप ऑफ कैरेक्टर सेपरेटेड बाय ब्लैंक स्पेस के द्वारा भी मान लेता है। तो यहाँ पर 59 है, और नेट देखेंगे तो 57 है, तो 55 से भी ऊपर मेरी आपको यहाँ पर स्पीड देखने को मिली है, ठीक है। और देखिए ये आपको दिख रहा होगा, देखिए इधर देखिए मैं थोड़ी टाइपिंग कर रहा हूँ ना, तो ये हिल रहा है, मेरा टेबल देखिए हिल रहा है, आपको दिख रहा है, तो और ज़्यादा मिसमैच हो गया, नहीं तो ये 60 के आसपास आपको देखने को मिलेगी। और कीबोर्ड भी मतलब मेरा ऐसा कि देखिए बजता हुआ है, ये आवाज़ आती है, मतलब ज़्यादा खास नहीं है, पुराना सा कीबोर्ड है, उस पर मैंने टाइपिंग। अगर मुझे नया कीबोर्ड मिल जाए ना, थोड़ा देखिए जूम हो रहा है, अगर मुझे देखिए नया कीबोर्ड मिल जाए ना, तो मैं इसको यही स्पीड 62 से 63 भी लेके आ सकता हूँ। वो इस आपका कीबोर्ड पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। ये बहुत लोकल कीबोर्ड है, ये आपको नहीं मिलेगा वहाँ पर आपको अच्छी क्वालिटी का जो डेल एचपी के कीबोर्ड आते हैं या एसर के जो कीबोर्ड आते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो ये मैंने बताया आपको कि ये एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है JR टाइपिंग ट्यूटर, जिस पर मैं टाइपिंग कर रहा हूँ अभी। ये आपका जो सॉफ्टवेयर है ये है, देखिए ये है JR टाइपिंग ट्यूटर। अगर आपको ये डाउनलोड करना है कि कैसे इसको डाउनलोड करते हैं, क्योंकि मैंने इसी पे सीखी है, इस पर आप सीख भी सकते हैं और टाइपिंग की प्रैक्टिस करते हैं, बहुत सारी प्रैक्टिस में दे रखी है। इसमें शुरुआत से जाएंगे तो लेवल जो है 1 से शुरू करके लेवल 45 के आसपास पे एक्सरसाइज है, तो धीरे धीरे लेवल करके बढ़ाता है, और ज़्यादा हार्ड नहीं है, बिल्कुल जो एग्जाम ओरिएंटेड जो लैंग्वेज होती है वो इस पर यूज़ की गई है। और भी कुछ सॉफ्टवेयर है, जैसे आपको दिख रहा हूँ यहाँ पे देखिए सोनी टाइपिंग है, इससे भी आप सीख सकते हैं। टाइपिंग मास्टर है यहाँ पर देखिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये सोमना टाइपिंग करके, ठीक है, सोमना टाइपिंग 3-4 तरीके के हैं। इसके अलावा भी और सॉफ्टवेयर है, जैसे बाबा है, मैं बाबा भी यूज़ करता हूँ, देखिए यहाँ पर दिख रहा होगा, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, 1 सेकंड रुकिए।
देखिए एक ये वेबसाइट है ऑनलाइन बाबा टाइपिंग करके, इस पर भी आप सीख सकते हैं, ठीक है। सारी ही बेस्ट है, बट मैं जो जिस पर करता हूँ वो है आपकी JR टाइपिंग ट्यूटर, ठीक है। यहाँ से आप री एंटर करके भी कर सकते हैं। मैं अगर आप बोलेंगे कि आपको कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए, मैं इस पर करता हूँ, तो मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊंगा इसको कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इसको यूज़ करना है। अगर बेसिक से भी सीखना है घर बैठे तो आप सीख सकते हैं, ठीक है। और अगर आपके पास लैपटॉप नहीं तो वो कमेंट करना कि कितने सारे स्टूडेंट हैं जिनके पास लैपटॉप नहीं है, तो उनके लिए मैं सॉल्यूशन बताऊंगा। या तो वो मोबाइल से सीख सकते हैं, आसपास जाके अगर वो टाइपिंग करना चाहें तो किस तरीके से उनको करना चाहिए वो भी बता दूंगा। उसके लिए आप कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करना। चलिए अब मैं दिखाता हूँ आपको कि आपका जो एक्चुअल टाइपिंग हुआ वो कैसा होने वाला है। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं कि आपका ऑफिशियल जब टाइपिंग टेस्ट होगा तो किस तरीके से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो देखिए यहाँ पर आप जाएंगे, ये अगली नेक्स्ट वीडियो में पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि ये सॉफ्टवेयर आपको कहाँ मिलेगा, कौन सी ये वेबसाइट है इस पर ऑफिशियल। ये देखिए DIGAIALM, ये TCS की जो ऑफिशियल जो वो होता है आपका लिंक, वो है ये, ठीक है। उस पर ये इंस्ट्रक्शन है, ये NBS के लिए, किसके लिए, NBS JS जो हमारा एग्जाम हुआ था उसका ये लिंक है ऑफिशियल, जिसमें आपको टाइपिंग टेस्ट जो होता है बिल्कुल ऑफिशियल TCS के द्वारा मॉक टेस्ट का लिंक जारी किया गया था, वो इसी तरीके से होता है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें देखी, इस तरीके से आपको इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे। यहाँ पर आपको लैंग्वेज चूज़ करने का आता है, यहाँ पर मैंने इंग्लिश चूज़ किया है, ठीक है। और यहाँ पर इसको ऐसे रहता है, इसको भी टिक करना होता है। यहाँ पर आप जैसे आई एम रेडी टू बिगिन करेंगे तो यहाँ पर क्या हुआ, सबसे पहले जो आपका मॉक टाइपिंग होती है, यानी कि जो आपको प्रैक्टिस के लिए टाइपिंग होती है वो हो जाती है। यहाँ पर टाइमर ऑलरेडी स्टार्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली, ऐसे क्लिक करेंगे तो हम देख लेते हैं। यहाँ पर आप वर्ड देखना हाईलाइट जो हो रहा है, ठीक है। देखिए ये वर्ड हाईलाइट था, मैंने जैसे ही राइट टाइप किया तो ये ग्रीन हो गया, ठीक है। अभी हाईलाइट किस पे, ऑल, यानी कि हमें ऑल टाइपिंग करना है। ऑल कर दिया मैंने एंटर दबाया तो ये हो गया ग्रीन। ग्रीन यानी सही चल रहा है। जिसको जो वर्ड आपको टाइप करना है वो होगा पीले कलर का। और जैसे ही आप मैं इसको गलत करता हूँ, देखिए ओवर की जगह मैं वो ए लग देता हूँ, ई की जगह आर लगता हूँ, तो देखिए जैसे हमने गलत किया तो ये ओवर हो गया, ठीक है। आप जो है बैक स्पेस यूज़ करके इसको सही भी कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए मैंने सही करा और ये सही हो गया वर्ड, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ आपको वहाँ पर टाइपिंग करने को दी जाएगी। अब मैं चलिए आपको इसको पूरा करके दिखा देता हूँ, ठीक है। क्या लिखा है ये, डी ड टो, ये एक वर्ड मेरा गलत हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं, गलत होनी थी। इससे अगर आप बार बार सही करेंगे तो आपकी इससे स्पीड डाउन होती है, तो आपको ये नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए मॉक टाइपिंग ये लिखा है यहाँ पर मॉक। अब एक्चुअल जो स्टार्ट होगी यहाँ लिखा है ब्रेक टाइम लेफ्ट 7 मिनट, 8 मिनट का ब्रेक टाइम मिलता है। इसके बाद जो 10 मिनट की जो एक्चुअल टाइपिंग होगी वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर लिखा है सेक्शन नाम मॉक टाइपिंग थी। ग्रॉस कीवर्ड मेरे काउंट हुए 322, यानी कि एक जो वर्ड बनता है वो 5 की स्ट्रोक से मिलाकर बनता है। तो अगर मैं इसको 5 से डिवाइड लगाऊंगा इसको 5 से, तो 5 6 30 और 5 चौक 20, तो लगभग 64 के लगभग मेरी टाइपिंग बन रही, क्योंकि ये 5 से होता है, ठीक है। बट उसको आपको 2 से भी डिवाइड देना होता है, क्योंकि टाइमिंग से भी आपको डिवाइड देना होता है उसके बाद। तो जैसे ही आप उसको 5 वर्ड का एक वर्ड बनेगा, यानी कि 64, 2 से डिवाइड देंगे तो 32 के अराउंड मेरी इसमें स्पीड निकल जा रही है, क्योंकि टाइमिंग का खेल है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको काउंट करते हैं। तो ये है आपका ऑफिशियल डाटा। अब ये कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद आपका एक्चुअल खुलेगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से जब आपकी एक्चुअल टाइपिंग होगी एग्जाम में आएंगे तो इसी तरीके से वर्ड हाईलाइट होगा। ग्रीन कलर का होगा जब सही करेंगे, रेड कलर का होगा जब आप गलत करते हैं। मोस्ट प्रोबेबली यही डाटा आपको देखने को मिलेगा। TCS के द्वारा इसका जो आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो लिया जाता है लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग। मैं आपको डाटा बता रहा हूँ जो मेरा फ्रेंड दे के आया था, मैंने उससे कंफर्म किया। जैसा कि मैंने आपको उसका एडमिट कार्ड भी दिखाया था, जब मैंने बताया था CPT कैसे होगा, टाइपिंग कैसे होगी, कितने समय बाद होगी, वो पूरा डाटा दिखाया था एडमिट कार्ड विद ऑफिशियल एडमिट कार्ड। तो उसके द्वारा मुझे बताया गया था कि सेम सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग होती है। NBS भी इसी सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग होता है जो NBS जैसे।
तो मैंने पूरा आपको दिखा दिया। नेक्स्ट वीडियो में आप जो कमेंट करेंगे उन टॉपिक्स पर मैं वीडियो आपके लिए बना दूंगा। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए और उन टॉपिक पे सबसे पहला टॉपिक रहेगा कि अगर आपको ये वाला सॉफ्टवेयर चाहिए तो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कंप्यूटर पे टाइपिंग करना है, मोबाइल पे टाइपिंग करना है, वो रहेंगे। ये वाली वेबसाइट बता दूंगा कि इस पर कैसे टाइपिंग कर सकते हैं, ठीक है। और भी कुछ दिक्कत है कि वर्ड को कैसे काउंट करते हैं, वर्ड हाईलाइट तो मैंने बता दिया हुआ या नहीं हुआ, ठीक है, इस वीडियो में। और भी ढेर सारे जो भी आपके डाउट्स हैं नीचे कमेंट करिए, उस पर मैं नेक्स्ट वीडियो बता दूंगा। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही और इन्फॉर्मेशन के लिए। तब तक के लिए जय हिंद।